वालेकुम वेलकम टू माय चैनल मसालेदार मंजिल विद अलीशा आज मैं आपके लिए नहाय ही आसान ब्रेकफास्ट की रेसिपी लेकर आई हूँ अफ़गानी ऑमलेट रेसिपी स्टार्ट करते हैं जो है मैं ली लिए इसमें ऑयल शामिल कर दिया आप घी भी शामिल कर सकते हैं इसको हल्का सा गर्म होने दूँगी इसमें एक चम्मच जो है टी स्पून के ज़ीरा शामिल कर दूँगी ये हल्का सा जो है फ्राई होगा तो इसमें जो है मैंने आलू को ब्रिक ब्रिक कट कर लिया था आप ये शामिल कर देंगे और इनको जीरे के साथ ही फ्राई कर लेंगे अच्छे से ये फ्राई हो जाएंगे जब इनका कलर जो है चेंज हो जाएगा गल भी जाएंगे फ्राई करने के दौरान ही हमारे जो है आलू अच्छे से बहुत यूनिक रेसिपी है ज़रूर ट्राई कीजिएगा बहुत मज़ा आता है इसको लंच में भी आप इंजॉय कर सकते हैं लेकिन ब्रेकफास्ट के लिए बेस्ट रेसिपी है ये आलू को जो है अच्छे से खिला लेंगे फ्राई कर लेंगे इसको आप देख सकते हैं ये बेहतरीन किस्म के थोड़े से अगर नॉन स्टिक पैन में बना रहे तो बेहतर है लेकिन अगर नीचे लग रहा है तो कोई मसला नहीं है आपने ऑयल कोशिश करें कम शामिल करें नॉन स्टिक में तो अब दो चम्मच इनफ है लेकिन अगर आप दूसरे पैन में बना रहे हैं थोड़ा सा एक्स्ट्रा डाल लें इसमें जो मैंने प्याज को चॉपर में चॉप कर लिया था वो शामिल कर दिया वो सॉफ्ट हो गया उसके बाद मैंने इसमें हरी मिर्चें ब्रिक ब्रिक काटी थी वो शामिल कर दिया इनको बहुत झटपट बनने वाली है रेसिपी है इन आपको बहुत मजा आएगा जब प्याज अच्छे से सॉफ्ट हो जाएंगे प्याज देख सकते हैं आप इसकी लुक चेक कर सकते हैं अभी से कितनी अच्छी लग रही है इसमें साथ में जो है नमक शामिल कर दूंगी हल्दी बेसिक से स्पाइसेस है बहुत कम स्पाइसेस है नमक हल्दी मिर्च अपने हिसाब से आप शामिल कर सकते हैं और इसके बाद इसमें मैंने जो है वो टमाटर को ना छिलका उतार के इसका वो शामिल उसको चॉपर में चॉप कर लिया था वो शामिल कर दूँगी ये जो मसाले कैप्शन में मिल जाएंगे आपको शामिल करने के बाद इनको थोड़ा सा भूनूंगी ताकि जो है मसाले कच्चे ना रह जाए इनका जो है अच्छा सा कलर भी आ जाए लाल मिर्च जो शामिल किया हमने आप देख सकते हैं ये जो नीचे लगा ये आलू जो है वो चिपक गए थे उसकी वजह से है जब हम टमाटर शामिल करेंगे तो ये खुद ही उतर जाएगा इसमें बहुत ज़्यादा फ्लेवर होता है तो ये ज़रूरी नहीं है आप इसको फेंक दें ये देख सकते हैं आप बिल्कुल अब हमारा पैन जो है वो क्लीन हो गया एंड टमाटर शामिल किए हैं इसको इसको सॉफ्ट होने तक जो है ये हमारे जो है आलू भी बेहतरीन किस्म के जब हमने पहले फ्राई किए थे गल चुके थे ज़्यादा मोटे नहीं है बिल्कुल चंक्स से हैं छोटे छोटे इसमें दही शामिल कर दूंगी इसमें पानी नहीं शामिल करेंगे ये टमाटर और दही में जो है वो बेहतरीन किस्म का हमारा जो है आमलेट बनकर तैयार होगा बहुत मज़े की ये रेसिपी है ये देख सकते हैं आप ये ग्रेवी इसकी अच्छी सी बन के बन चुकी है हल्की हल्की जो है इसमें अभी पानी है इसी में मैं जो है अंडे तोड़ कर ना शामिल कर दूँगी पानी की डालने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी आपको इसमें ऊपर से कुछ स्पाइसेस जाएँगे वो बाद में हम शामिल करेंगे अंडे जो है हमेशा एक एक करके तोड़ कर शामिल करेंगे हम ताकि अगर कोई एक आद खराब होता है तो सारी सारा जो हमारी मेहनत है वो उस पर पानी ना फेर जाए इसलिए अलग कटोरी में जो है अंडों को हम एक एक करके पहले जगह बना लेते हैं आप जितने आप फराद हैं उस हिसाब से जो है इसमें ऊपर अंडों को जो है शामिल कर सकते हैं तोड़ कर अपने हिसाब से ये देख सकते हैं आप एक एक मैं अंडा तोड़ के इसके ऊपर शामिल करिए ताकि अगर कोई अंडा ख़राब है तो मैं उसको अलग कर लूँ मौसम गर्मियों का है तो निकल आता है एक आध खराब अंडा तो अगर आप वैसे ही शामिल कर देंगे तो आपकी सारी डिश जो है वो ख़राब हो जाएगी तो कोशिश किया करें कि अलग कटोरी में या किसी चीज़ में तोड़ कर को फिर शामिल करें अलग अलग एक में ही सारे तोड़ेंगे तो उससे भी वो मसला हो जाता है आपको मेरी रेसिपी कैसी लगती है कमेंट करके ज़रूर बताया करें बहुत अच्छा लगता है आपके कमेंट पढ़कर और अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया अभी तक तो चैनल को जो है वो सब्सक्राइब कर दें ये जो है अंडों को मैंने एक एक करके इसमें शामिल कर दी है अब मैं इसको जो है वो ढक्कन लगा के तकरीबन अंडों को अच्छी तरह कुक होने तक जो है वो हल्की आंच पे आंच ज़्यादा तेज़ नहीं करेंगे नहीं तो ये नीचे लग जाएंगे हल्के आंच में इसको कुक कर लें ये देख सकते हैं बेहतरीन किस्म का आप इसको ब्रेड के साथ चपाती के साथ पराठे के साथ इंजॉय कर सकते हैं ऊपर से इसमें मैं अंडों के ऊपर हल्का सा गर्म मसाला पिंच ज़्यादा नहीं पिंच ज़्यादा नहीं तो ज़्यादा ये मसाला हो जाएगा पिंच जो है वो नमक और गरम मसाला थोड़ा सा घरे धनिया से इसको गार्निश करेंगे आप इसकी लुक चेक कर सकते हैं कितने ये मज़े के ये बनकर तैयार हो हुए हैं इसको ब्रेड स्लाइसिस के साथ भी आप इन्जॉय कर सकते हैं इन आपको बहुत मज़ा आएगा आपको जो है और क्या आप चाहते हैं नाश्ते के लिए कौन सी रेसिपी आपके लिए लाऊं कमेंट करके ज़रूर बताना इनशाला कोशिश करूँ कि आपके लिए जो है इजी जितना हो सके इजी वे में जो है आपको कुकिंग सिखाऊं। देखिए आप इसकी लुक चेक करें बहुत मज़े के आप इन जब खुद भी बनाएंगे आपको बहुत मज़ा आएगा बहुत आपकी फेवरेट नाश्ते के लिए ये रेसिपी हो जाएगी अगर आपने ये मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया अभी तक चैनल को सब्सक्राइब कर दें वीडियो को लाइक कर दें और शेयर कर दें अल्लाह हाफिज़